बकरियों के पेट में मौजूद कीड़ों का ख़ात्मा कैसे मुमकिन है? उसके लिए हमें डिवर्मिंग की ज़रूरत होती है। तो आज हमने अपने जानवरों की डिवर्मिंग की है, उनको दवाई पिलाई है। तो दवाई किस तरह पिलानी है, क्या तरीक़ाकार है, ये पूरी जो है प्रैक्टिकल वीडियो हमने बनाकर अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दी है। गुजारिश है कि चैनल विज़िट करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। ये निलजान प्लस दवाई हमने पिलाई है अपने जानवरों को। पूरा तरीक़ाकार आपके साथ शेयर हो गया है, चैनल पे वीडियो अपलोड हो गई है। गुजारिश है कि जाके वीडियो देखें। बहुत शुक्रिया।